क्या कर रहे हैं आप? मैं चाय बना रही हूँ। चाय बना रही हैं। और ये सारा सामान क्या रख रखा है पीछे? अच्छा, इधर देखिएगा आप, ये चाय बना रही हैं आप। अरे पतली वाली। अच्छा अच्छा, ये लीजिए, पतली वाली अच्छी लगती है। चलिए चलाइएगा। मोटी वाली आपकी है। हाँ ये खाएंगे आप? नहीं, आप खाइए। ले लीजिए, आप ले नहीं नहीं, खाइएगा आप। आ रहे हैं तो ले लीजिए। नहीं, खाइए। अनाबी, क्या हो रहा है ये? मैं चाय बना रही हूँ। इधर देखना, आप बस चाय बना चाय भी ठंडी हो